बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको शाद व आबाद रखे, अल्लाह ताला आपको ढेरों खुशियों से नवाजे। तो इन्हीं दुआओं के साथ आज का व्लॉग शुरू करते हैं। दोस्तों, आज हमारे पास बहुत ज़्यादा बारिश हुई है। आइए हम आपको मनाज़र दिखाते हैं। मैं अभी भी बारिश में फुल भीग चुका हूँ। ये आप देख सकते हैं खिड़कियों के ऊपर थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही है और मैं अभी एक दरख्त के नीचे खड़ा हूँ। ये हमारे घर के नज़दीक एक गार्डन है। पता नहीं ये किस चीज़ का दरख्त है, आपकी समझ में आ रहा है तो आप ये कमेंट करके बताएं। ये इसको लगा हुआ छोटा छोटा बारिश मैं इसमें भीग गया हूँ। अभी तो थोड़ी थोड़ी बारिश आ रही है। ये गाड़ियाँ भी आज नहा रही है। माशाल्लाह दरख्त कितने खूबसूरत हो गए हैं। इनके ऊपर से जो मिट्टी थी, गर्दो गुबार था, वो सब धुल गया है। ये न्याज़बो के फूल हैं। ये कुआर गंदल का